Hello students, so today we are going to start our next lecture. In our previous lecture we discussed about methods of preparation of colloids. Up to the method of preparation of colloids we did not discuss the methods, we left at the methods of preparation of colloids. So today's topic is methods of preparation of colloidal, methods of preparation of colloidals. As I discussed that lyophobic colloidals, they are prepared by certain special methods. So we will be discussing the various types of methods which we use to prepare colloidals. Jo colloidal solutions hain, they can be prepared by different type of methods, and those methods can be classified into three categories. First one is dispersion methods. First one is dispersion method. The second method are condensation methods. And the third one is chemical methods. So we classify all the methods into three categories, that is dispersion, condensation and colloidal. Now how these methods have been differentiated or classified? Dispersion method mein kya hota hai, we break down the particles of larger molecules or larger size into the colloidal dimensions. Hum bade size ke particles honge, jinka particle size that will be greater than the particle size of colloidal, we will be breaking down those particles into particles of colloidal dimensions. In condensation method what we will do, we will be aggregating, we will make the smaller particles to come closer. Chote size ke particle honge jinka size colloidal particle size se chota hoga, that is less than 1 nanometer. We will be adopting methods so that they come close and they grow up in size into the colloidal dimension. They will be called the condensation method. Chemical methods ke andar generally jo hai wo hum oxidation, reduction, double decomposition, is type ki reactions ko use karte hain. So three types of methods are there. So first we will be using dispersion methods. In dispersion method, the first method is, it is called Briggs arc method. This is the first dispersion method we are going to discuss. इस मेथड के अंदर बेसिकली हमने डिस्पर्शन मेथड में यूज़ कर रहे हैं, पर इसके अंदर जो है डिस्पर्शन एज वेल एज कंडेंसेशन दोनों ही काम होंगे. अगर जैसे ही हम आगे इसको डिस्कस करेंगे आपको पता लग जाएगा कि इसमें डिस्पर्शन भी हो रहा है और इसमें कंडेंसेशन भी हो रहा है. जनरली दिस मेथड इज यूज टू प्रिपेयर कोलाइडल्स, यूज टू प्रिपेयर कोलाइडल्स ऑफ metals such as silver, gold, platinum etc. metals ke colloidal banane ke kaam aata hai. Isme hum kya karte hain is method ke andar, is method mein we टेक डिस्पर्शन मीडियम इन ए कंटेनर. ये हमारा कंटेनर है एक. इन दिस कंटेनर वी विल बी हैविंग डिस्पर्शन मीडियम. यहाँ पे हमारा डिस्पर्शन मीडियम होगा जिसके अंदर हमने कोलाइडल बनाना है. दिस इज योर डिस्पर्शन मीडियम एंड इन दिस डिस्पर्शन मीडियम we dip two metal electrodes.
जिसका हमने कोलाइडल बनाना है, उन मेटल इलेक्ट्रोड्स को हम डिप करेंगे इसके अंदर। दीज आर योर मेटल इलेक्ट्रोड्स और इसको हम कूल कर देंगे। इसके चारों तरफ हम यहां पे आइस लगा देंगे टू कूल डाउन द डिस्पर्शन मीडियम। ये हमारा जो है इस डिस्पर्शन मीडियम को ठंडा करने के लिए यहां पे हमने आइस लगा रखी है। अब हम क्या करेंगे, जब भी हमने कोलाइडल बनाना है, वी विल बी स्ट्रकिंग ए इलेक्ट्रिक स्पार्क। ये यहां पे इलेक्ट्रोड्स हैं, इन इलेक्ट्रोड्स के बीच में हम एक इलेक्ट्रिक स्पार्क प्रोड्यूस करेंगे। तो जब इलेक्ट्रिक करंट इसके अंदर पास करेंगे, यहां पे एक स्पार्क प्रोड्यूस होगा। जैसे आपने घरों में देखा ना, कई बार जब बिजली का बटन लूज होता है तो उसके अंदर स्पार्किंग होने लग जाती है, तो यहां पे भी एक स्पार्किंग होगी। एज अ रिजल्ट ऑफ दैट स्पार्क हीट विल बी प्रोड्यूस एंड दैट हीट विल बी क्वाइट हाई। तो जो आपकी मेटल है दैट विल इवेपरेट, मेटल जो है आपकी क्या हो जाएगी, इवेपरेट हो जाएगी वेपर्स। मतलब जब ये इवेपरेट होगी तो ये क्या हो गया, दिस मेथड इज डिस्पर्शन। हमने पार्टिकल्स को छोटे साइज में तोड़ना शुरू किया, बट एज सून एज दीज पार्टिकल्स गो इनटू द कोल्ड डिस्पर्शन मीडियम देन दे एग्रीगेट, इकट्ठे हो जाएंगे, दैट इज द कंडेंसेशन एंड विल फॉर्म द पार्टिकल्स ऑफ कोलाइडल डायमेंशन। और ये क्या करेंगे, कोलाइडल डायमेंशन के पार्टिकल की फॉर्मेशन कर देंगे। दिस इज द मेथड ऑफ ब्रिक आर्क मेथड। इसमें यह ध्यान रखना है, हम आगे डिस्कस करेंगे कि कोलाइडल पार्टिकल्स दे आर चार्ज्ड पार्टिकल्स, दे हैव चार्ज, पर्टिकुलरली लियोफोबिक कोलाइडल्स। सो हाउ दैट चार्ज अपियर्स, सो इन दिस केस आई टेल यू, जब यहां हीट प्रोड्यूस होती है तो समटाइम व्हाट हैपन्स इज आयनाइजेशन ऑफ मेटल एटम आल्सो टेक प्लेस। तो यहां पे इलेक्ट्रॉन निकल जाते हैं एंड दैट दोज इलेक्ट्रॉन्स दे गेट स्टक ओवर द कोलाइडल पार्टिकल्स। सो दीज कोलाइडल्स प्रिपेयर्ड बाई दिस मेथड दे आर जनरली नेगेटिवली चार्ज, ये नेगेटिवली चार्ज होते हैं ड्यू टू इलेक्ट्रॉन कैप्चर। इसके अंदर दो तीन चीजें ध्यान रखनी है, एक तो मैंने बताई दिया कि दे आर नेगेटिवली चार्ज, दीज आर नेगेटिवली चार्ज। सेकेंड वन, जनरली ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स आर नॉट यूज्ड एज डिस्पर्शन मीडियम। इसमें ऑर्गेनिक जो आपके लिक्विड्स होते हैं उनका यूज एज ए डिस्पर्शन मीडियम हम अवॉइड करते हैं। क्यों अवॉइड करते हैं इनका यूज डिस्पर्शन मीडियम एज ए डिस्पर्शन मीडियम, रीजन बीइंग कि जो यहां पे हीट प्रोड्यूस होती है दैट इज लार्ज एनफ टू कॉज चेरिंग। क्या होता है इसमें, ड्यू टू चेरिंग, आपके जो ऑर्गेनिक लिक्विड्स हैं दे विल बी चेयर्ड। तो ये चीज आपने ध्यान रखनी है, पता लग गया, दिस इज द फर्स्ट डिस्पर्शन मेथड विच वी विल बी यूजिंग। सेकेंड जो मेथड हम यूज करते हैं डिस्पर्शन मेथड्स में, दैट इज कॉल्ड मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन। सेकेंड मेथड इज मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन, मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन। इसमें हम क्या करते हैं, जिस किसी चीज का हमने कोलाइडल बनाना है, फर्स्ट ऑफ ऑल सॉलिड इज ग्राउंडेड इन पाउडर्ड फॉर्म। आपने उस सॉलिड को ग्राउंड कर लेना है, मतलब उसको पीस लेना है इन द फॉर्म ऑफ पाउडर एंड देन एडिड टू डिस्पर्शन मीडियम। और फिर उसके बाद उसको डिस्पर्शन मीडियम में डाल देना है। जब हम इसको डिस्पर्शन मीडियम में डालेंगे, वी विल गेट ए सस्पेंशन।
ऑफ दैट सॉलिड इन द डिस्पर्शन मीडियम. क्या मिलेगा हमें? सस्पेंशन मिल जाएगा. अब हमारे पास क्या होता है, एक डिवाइस होती है, मैकेनिकल डिवाइस, जिसको हम बोलते हैं कोलाइडल मिल. ये जैसे आपकी आटे की चक्की होती है, बिल्कुल वैसी चीज है. इसके अंदर क्या है, दो मेटालिक डिस्क है, एक ये मेटालिक डिस्क है, यहां पे ये होलो है, यहां पे एक होल है. एक मेटालिक डिस्क ये है, एक मेटालिक डिस्क इसके नीचे है. जैसे आटे की चक्की होती है, और इसके नीचे एक शाफ्ट है. दिस इज योर शाफ्ट. और यहां पे जो है आपका लगा होता है ड्राइविंग बेल्ट. क्या लगी होती है? ड्राइविंग बेल्ट. इलेक्ट्रिकली ड्रिवन है ये, इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं. तो ये जो आपके दो, जैसे आटे की चक्की में आपने देखा होगा दो वो होते हैं डिस्क, एक नीचे और एक ऊपर, और उसके अंदर बीच में एक छेद होता है जहां से हम गेहूं डालते हैं. बिल्कुल वैसा ही अरेंजमेंट है ये. दीज डिस्क आर रोटेटिंग इन अपोजिट डायरेक्शन विद ए वेरी हाई स्पीड. अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करेंगे. अगर एक डिस्क ऐसे रोटेट कर रही है तो दूसरी ऐसे रोटेट करेगी एट ए वेरी हाई स्पीड, अप्रॉक्सीमेटली 7000 राउंड्स पर मिनट. तो हम क्या करेंगे, यहां से हम सस्पेंशन डालेंगे, यहां से हम इसमें सस्पेंशन डालेंगे जो हमने बनाई एज डिस्कस्ड. और इन साइडों से, जैसे आपकी आटा पीसने की चक्की में गेहूं से आटा बन के बाहर निकलता है, उसी तरीके से सस्पेंशन इधर से डालेंगे तो हमारे साइडों से जो डिस्चार्ज है दैट विल बी ऑफ द कोलाइडल पार्टिकल्स. तो हमारे कोलाइडल जो हैं वो इधर से डिस्चार्ज होते चले जाएंगे. बिकॉज वी आर यूजिंग मैकेनिकल मेथड इन दिस, दैट इज वाई इट इज कॉल्ड मैकेनिकल डिसइंटीग्रेशन मेथड या मैकेनिकल डिस्पर्शन. जनरली जो हम ग्रेफाइट का कोलाइडल बनाते हैं, ग्रेफाइट कोलाइडल इज प्रिपेयर्ड बाय दिस मेथड, कोलाइडल ऑफ ग्रेफाइट इन वाटर. वो इसी मेथड से बनाते हैं. हम क्या करते हैं, ग्रेफाइट को जो है पाउडर फॉर्म में कर लेते हैं, वी मिक्स इट विद वाटर टू गेट सस्पेंशन एंड देन ग्राइंड इट इन द कोलाइडल मिल टू गेट द कोलाइडल. जो ग्रेफाइट का कोलाइडल होता है पानी के अंदर, दैट इज कॉल्ड एक्वाडैग, उसको हम एक्वाडैग कहते हैं. इसी तरीके से अगर हम ग्रेफाइट का कोलाइड बनाएं ऑयल में, इंस्टेड ऑफ वाटर एज ए डिस्पर्शन मीडियम वी यूज ऑयल एज ए डिस्पर्शन मीडियम, देन दैट इज कॉल्ड ऑयल डैग. तो ये तो हो गया आपका एक्वाडैग, और अगर यहां वाटर की जगह ऑयल हो तो ये आपका हो गया ऑयल डैग. ये ध्यान रखना आपने. तो डिपेंडिंग अपॉन द नेचर ऑफ द डिस्पर्शन मीडियम दिस इज ऑफ टू टाइप. द थर्ड मेथड विच वी यूज डिस्पर्शन मेथड्स के अंदर, जो थर्ड मेथड है दैट इज कॉल्ड पेप्टाइजेशन. पेप्टाइजेशन दिस इज ए मेथड ऑफ कन्वर्टिंग फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट इनटू द पार्टिकल्स ऑफ कोलाइडल डायमेंशन बाई मेकिंग यूज ऑफ एन इलेक्ट्रोलाइट. हम क्या करेंगे, किसी भी सब्सटेंस के जिसके हमने कोलाइडल बनाना है उसको प्रेसिपिटेट बनाएंगे. जैसे इस मेथड से हम जनरली एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, फेरिक हाइड्रोक्साइड, इनके कोलाइडल बनाते हैं. तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड के फ्रेश प्रेसिपिटेट बनाएंगे. वो फ्रेश प्रेसिपिटेट कैसे बनाते हैं, वी विल बी मेकिंग ए डाइल्यूट सॉल्यूशन ऑफ फेरिक क्लोराइड. फेरिक क्लोराइड का डाइल्यूट सॉल्यूशन बनाएंगे पानी के अंदर प्लस वाटर. तो फेरिक क्लोराइड एक्वस बन जाएगा. ये जो फेरिक क्लोराइड का एक्वस सॉल्यूशन बना, नाउ व्हेन इट इज हीटेड, जब इसको हम गर्म करेंगे तो इसकी हाइड्रोलिसिस हो जाएगी.
plus water, heat, you will get फेरिक हाइड्रोक्साइड। अब दो तरीके हैं कोलाइडल बनाने के। एक तो ये है कि ये अगर आपने सॉल्यूशन थोड़ा सा ज्यादा ले रखा है तो अनहाइड्रोलाइज्ड जो फेरिक क्लोराइड पड़ा हुआ है इसके अंदर, अनहाइड्रोलाइज्ड, जिसकी हाइड्रोलाइसिस नहीं हुई, तो वो क्या देगा आपको, वो डिसोसिएट हो जाएगा फेरिक आयन प्लस क्लोराइड आयन में। अब ये जो प्रेसिपिटेट बने, दीस प्रेसिपिटेट्स, इन प्रेसिपिटेट के साथ जो ये इलेक्ट्रोलाइट है, इस इलेक्ट्रोलाइट का जो कॉमन आयन होता है, प्रेफरेबली दैट कॉमन आयन दैट गेट एडजॉर्ब ऑन द सरफेस ऑफ द प्रेसिपिटेट, ये हमारा फेरिक हाइड्रोक्साइड का प्रेसिपिटेट है, इसके सरफेस के ऊपर फेरिक आयन्स विल गेट एडजॉर्ब प्रेफरेबली, तो फेरिक आयन इसके ऊपर एडजॉर्ब हो जाएंगे। तो ये जो सिमिलरली चार्ज पार्टिकल जब इसके सरफेस पे एडजॉर्ब होंगे, देयर विल बी अ फोर्सेस ऑफ रिपल्शंस, एंड इन ऑर्डर टू मिनिमाइज दोज फोर्सेज ऑफ रिपल्शन, दिस प्रेसिपिटेट विल ब्रेक डाउन इन टू स्मॉलर साइज पार्टिकल दैट इज ऑफ कोलाइडल डायमेंशन, एंड यू विल गेट द कोलाइडल ऑफ फेरिक हाइड्रोक्साइड। अब क्योंकि ये जब ब्रेक डाउन हुआ कोलाइडल डायमेंशन में, तो आपके फेरिक आयन्स अभी भी इसके ऊपर एडजॉर्ब है, तो ये जो फेरिक हाइड्रोक्साइड का कोलाइडल होगा दैट विल बी पॉजिटिवली चार्ज्ड, ये क्या होगा, पॉजिटिवली चार्ज्ड कोलाइडल होगा। इस मेथड को हम डीफ्लक्चुएशन भी बोलते हैं, बिकॉज वी विल बी रीडिंग कोगुलेशन और फ्लक्चुएशन इन द नेक्स्ट चैप्टर, उसके अंदर क्या होता है, प्रेसिपिटेशन ऑफ कोलाइडल होता है, तो ये क्योंकि उसका उल्टा है इसलिए हम इसको बोलते हैं डीफ्लक्चुएशन। जो ये टर्म है पेप्टाइजेशन की, दिस टर्म वॉज एक्चुअली ओरिजिनेटेड फ्रॉम द प्रोटीन्स, बिकॉज हमारे जो प्रोटीन्स है हमारी बॉडी में जो डाइजेस्ट होते हैं वो उनको डाइजेस्ट करता है एक एंजाइम जिसको बोलते हैं पेप्सिन, वहाँ से ये वर्ड पेप्टाइजेशन जो है वो ओरिजिनेट हुआ है। और कॉज ऑफ पेप्टाइजेशन के, पेप्टाइजेशन जो होता है मैंने बता दिया, ये फ्रेशली प्रिपेयर्ड फेरिक हाइड्रोक्साइड के प्रेसिपिटेट बने, जो आपका इलेक्ट्रोलाइट या तो ये एक्सेस में है, नहीं तो इसको बाहर से डाल देते हैं स्मॉल अमाउंट में, तो जो कॉमन आयन ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट है दैट गेट एडजॉर्ब एट द सर्फेस ऑफ प्रेसिपिटेट, सो ग्रेट रिपल्सिव फोर्सेज आर देयर, वेरी लार्ज रिपल्सिव फोर्सेज आर देयर, सो टू मिनिमाइज द फोर्सेज ऑफ रिपल्शन दिस प्रेसिपिटेट ब्रेक डाउन इन टू द पार्टिकल ऑफ कोलाइडल डायमेंशन एंड वी गेट द कोलाइडल ऑफ फेरिक हाइड्रोक्साइड इन दिस वे। सिमिलरली एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का भी ऐसे ही है, फेरिक हाइड्रोक्साइड का कोलाइडल जो है दैट इज ऑफ ब्राउन कलर, ठीक है, और जो एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का कोलाइडल है दैट इज ऑफ वाइट कलर, दिस इज ब्राउन। अब इसमें जो ये इलेक्ट्रोलाइट हम ऐड करते हैं, एक टर्म हम यूज करते हैं पेप्टाइजिंग एजेंट, पेप्टाइजिंग एजेंट, पेप्टाइजिंग एजेंट किसको बोलते हैं, पेप्टाइजिंग एजेंट हम उस इलेक्ट्रोलाइट को बोलते हैं विच वी हैव एडिड टू कॉज द पेप्टाइजेशन। मैंने कहा ना कि इसको फेरिक हाइड्रोक्साइड को प्रेसिपिटेट करेंगे हम, या तो फेरिक क्लोराइड पहले एक्सेस में है सॉल्यूशन में तो सब ठीक है, दैट कैन कॉज द पेप्टाइजेशन, या फिर हम क्या करेंगे स्मॉल अमाउंट पे फेरिक क्लोराइड को बाहर से ऐड करेंगे, तो ये जो फेरिक क्लोराइड हमने डाला यही आपका क्या है, पेप्टाइजिंग एजेंट है। सो पेप्टाइजिंग एजेंट इज अ सब्सटेंस और इलेक्ट्रोलाइट विच इज एडिड टू ए फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट टू कॉज पेप्टाइजेशन, ठीक है। इसी तरीके से हम एक और कोलाइडल बना सकते हैं, कैसे बना सकते हैं, अगर हम सिल्वर नाइट्रेट के सॉल्यूशन में HCl डालें, सिल्वर नाइट्रेट इसमें हमने डाला HCl, सिल्वर क्लोराइड के प्रेसिपिटेट बने, साथ में आपका बन गया HNO3। अब ये जो AgCl के प्रेसिपिटेट बने इसमें अगर हम इलेक्ट्रोलाइट डालेंगे HCl, अगर इसको एक्सेस में डाल देंगे तो HCl डल गया इसके अंदर, तो इसके अंदर और इसके अंदर कॉमन आयन कौन सा है, क्लोराइड आयन, सो दिस क्लोराइड आयन विल गेट एडजॉर्ब एट द सरफेस ऑफ सिल्वर क्लोराइड, अगेन द रिपल्सिव फोर्सेस विल इंक्रीज, प्रेसिपिटेट विल ब्रेक डाउन इन टू द स्मॉलर पार्टिकल ऑफ द कोलाइडल डायमेंशन, सो दो जो सिल्वर क्लोराइड है उसका जो कोलाइडल बनेगा वो बनेगा आपका
दिस, हम इसको ऐसे लिखते हैं नेगेटिवली चार्ज्ड, ये क्या बनेगा नेगेटिवली चार्ज्ड कोलाइडल बनेगा। एक्चुअली पेप्टाइजेशन के अंदर किसी कोलाइडल पे क्या चार्ज आएगा ये डिपेंड करता है कि आपने उसको कैसे बनाया, कौन सा इलेक्ट्रोलाइट आपने यूज किया, मतलब कॉमन आयन क्या था उसमें, कॉमन आयन क्या था, समझ में आ गया। कंडेंसेशन मेथड्स, इनको हम कंडेंसेशन और एग्रीगेशन मेथड्स भी बोलते हैं, क्योंकि इसके अंदर छोटे साइज के पार्टिकल्स इकट्ठे होके बड़े साइज का पार्टिकल बनाएंगे कोलाइडल डायमेंशन का। तो इसके अंदर क्या है कि हमारे बहुत सारे छोटे साइज के पार्टिकल्स दे विल कम क्लोज टू ईच अदर, दे विल एग्रीगेट, जुड़ेंगे आपस में, ज्वाइन करेंगे एंड दिल विल देन दे विल ग्रो अप इनटू द साइज ऑफ कोलाइडल डायमेंशन प्रोड्यूसिंग ए कोलाइडल सॉल्यूशन। दैट इज व्हाई दीज आर कॉल्ड कंडेंसेशन और एग्रीगेशन मेथड। दो तरह के मेथड होते हैं ये, वन इज फिजिकल मेथड, सेकेंड वन आर केमिकल मेथड्स। फिजिकल मेथड है हमारे पास, केमिकल मेथड्स हैं। फिजिकल मेथड्स में हम फिजिकल मेथड्स ही यूज करेंगे, फिजिकल प्रोसेस यूज करेंगे। तो इसके अंदर फिजिकल मेथड्स के अंदर जो हमारा पहला मेथड है दैट इज कॉल्ड एक्सचेंज ऑफ सॉल्वेंट, एक्सचेंज ऑफ सॉल्वेंट। जैसे नाम से ही पता लग रहा है, हम क्या करते हैं इसके अंदर एक ट्रू सॉल्यूशन बनाते हैं ऑफ सम सॉल्यूट इन ए सॉल्वेंट। उसके बाद उस सॉल्यूशन के अंदर हम एक दूसरा सॉल्वेंट डालते हैं जिसके अंदर आपका सॉल्यूट इट इज लेस सॉल्यूबल, वेयर एज सॉल्वेंट इज कंप्लीटली सॉल्यूबल। ठीक है, तो हमारा क्या होगा, वी विल बी गेटिंग द कोलाइडल ऑफ दैट सॉल्यूट इन दिस सॉल्वेंट। जैसे कि मान लीजिए आपने NaCl का सॉल्यूशन बनाया अल्कोहल में, सॉरी वाटर में, और इसके अंदर फिर हमने क्या कर दिया, अल्कोहल डाल दिया एक्सेस में, तो NaCl इज वेरी लेस सोल्यूबल इन अल्कोहल वेयर एज वाटर इज कंप्लीटली मिसिबल विद योर अल्कोहल। तो पानी तो आपका सॉल्वेंट में चला जाएगा डिस्पर्शन मीडियम में, NaCl की सोल्युबिलिटी कम है तो इसके पार्टिकल्स क्या होंगे, दे विल बी एग्रीगेटिंग टूगेदर टू फॉर्म योर कोलाइडल पार्टिकल्स। सो दिस इज द फर्स्ट मेथड, दिस इज कॉल्ड द एक्सचेंज ऑफ सॉल्वेंट। सेकेंड वन इज एक्सेसिव कूलिंग, सेकेंड वन इज एक्सेसिव कूलिंग। हम कोलाइडल बना सकते हैं किसी ट्रू सॉल्यूशन को बहुत ज्यादा कूल करके। जैसे मान लीजिए हमने आइस का कोलाइडल बनाना है, आइस कोलाइडल, तो हम क्या करेंगे, पानी के अंदर आपका ईथर या अल्कोहल, इनमें से दोनों में से किसी एक में हमने आइस का कोलाइडल बनाना है, आइदर इन ईथर और अल्कोहल, तो हम इसमें क्या करते हैं, आइस और ईथर के मिक्सचर को या आइस और एसीटोन के मिक्सचर को हम क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा ठंडा करते हैं, फ्रीजिंग करनी स्टार्ट कर देते हैं। जैसे जैसे आपका टेम्परेचर डिक्रीज करता चला जाएगा सोल्युबिलिटी आपकी डिक्रीज करती चली जाएगी और ये जो आपकी आइस है इट विल सेपरेट आउट इन द फॉर्म ऑफ क्रिस्टलाइट्स, छोटे छोटे क्रिस्टल्स के रूप में बाहर आ जाएगी एंड दैट दैट दे विल बी फॉर्मिंग ए कोलाइडल पार्टिकल्स।
तीसरा जो मेथड है इसके अंदर वो हमारा है बाय कंडेंसिंग वेपर्स इन डिस्पर्शन मीडियम, कंडेंसिंग वेपर्स इन डिस्पर्शन मीडियम। इस मेथड से हम कोलाइडल बनाते हैं सल्फर का, हम कोलाइडल बनाते हैं मर्करी का। क्या करते हैं मेथड में, इस मेथड में सल्फर के वेपर्स को पास करते हैं डिस्पर्शन मीडियम में से, कोल्ड डिस्पर्शन मीडियम में से, ठंडे डिस्पर्शन मीडियम में से पास करते हैं। और ये जो आपके वेपर्स हैं सल्फर के, दे गेट कंडेंस्ड टू फॉर्म द पार्टिकल्स ऑफ कोलाइडल। एक चीज ध्यान रखना है इसके अंदर, जब हम ये करेंगे तो जनरली इसके अंदर एक स्टेबलाइजिंग एजेंट डालते हैं, लाइक योर अमोनियम नाइट्रेट, ये हमारा स्टेबलाइजिंग एजेंट है, दैट विल बी एडिड टू मेक दैट कोलाइडल स्टेबल। सिर्फ वेपर्स पास करने हैं आपने, कुछ नहीं करना है इसके अंदर, डिस्पर्शन मीडियम है, ठंडा डिस्पर्शन मीडियम है, उसके अंदर से वेपर पास करने हैं, वेपर्स विल गेट कंडेंस्ड एंड दे विल गेट एग्रीगेट टू फॉर्म कोलाइडल पार्टिकल्स। सो दीज वर द फिजिकल मेथड्स। इसके अलावा मैं एक और बता देता हूँ, आजकल कुछ जगहों पे जैसे मरकरी की बात चली तो मरकरी से मेरे को ध्यान आया कि मरकरी का जो कोलाइडल है वो हम अल्ट्रासोनिक डिस्पर्शन से भी बना सकते हैं। अल्ट्रासोनिक डिस्पर्शन में क्या होता है, हम पार्टिकल्स को ब्रेक डाउन करते हैं बाय मींस ऑफ अल्ट्रासाउंड वेव्स, ठीक है, बट दैट इज नॉट गिवन इन योर बुक, सो आई एम नॉट गोइंग इन डिटेल ऑफ दैट, सो यू कैन जस्ट रिमेंबर दैट यू कैन ऑल्सो यूज द अल्ट्रासोनिक डिस्पर्शन मेथड्स। नाउ द नेक्स्ट मेथड्स आर केमिकल मेथड्स। सेकेंड टाइप ऑफ मेथड्स आर केमिकल मेथड्स। जैसा कि मैंने बताया केमिकल मेथड्स के अंदर हम केमिकल मेथड्स ही यूज करेंगे, तो इसके अंदर जो पहला मेथड है दैट इज योर डबल डीकंपोजिशन, डबल डीकंपोजिशन। आपने टेंथ में भी पढ़ा है, इलेवंथ में भी पढ़ा है टाइप ऑफ रिएक्शंस में। डबल डीकंपोजिशन क्या होता है, जिसमें दो कंपाउंड रिएक्ट करते हैं एंड दोनों ही टूट के नए कंपाउंड बनाते हैं, उनको डबल डीकंपोजिशन रिएक्शंस बोलते हैं। तो बहुत सारे कोलाइडल बनाते हैं इस मेथड से, जैसे अगर हमने आर्सेनिक कोलाइड, आर्सेनिक सल्फाइड का कोलाइड बनाना हो तो आर्सेनिक ऑक्साइड जो है इसका एक सॉल्यूशन बना के उसमें H2S गैस या H2S का सॉल्यूशन, सैचुरेटेड सॉल्यूशन, वो इसके अंदर डालेंगे हम, ठीक है। इसका होट डाइल्यूट सॉल्यूशन लेंगे, ठीक है, उसके अंदर H2S का सैचुरेटेड सॉल्यूशन डालेंगे, रिएक्शन होगी डबल डीकम्पोजिशन रिएक्शन, यू विल गेट आर्सेनिक सल्फाइड प्लस योर वाटर। ये आपके जो आर्सेनिक सल्फाइड बनेगा दिस विल बी कोलाइडल, कोलाइडल फॉर्म में आएगा ये। और इस रिएक्शन को अगर आप बैलेंस कर दें तो थ्री वाटर आ जाएंगे यहाँ पे, तो ये कोलाइडल पार्टिकल आ जाएगा। ये जो कोलाइडल है आर्सेनिक सल्फाइड का, इट इज ऑफ येलो कलर, ये आपके येलो कलर का कोलाइडल है एंड इज नेगेटिवली चार्ज्ड। ये क्या है, नेगेटिवली चार्ज्ड है। नेगेटिवली चार्ज्ड इसलिए है ये कि ये जो आर्सेनिक सल्फाइड है इट एडजॉर्ब सल्फाइड आयन ओवर इट्स सरफेस, ये सल्फाइड आयन को अपने सरफेस पे एडजॉर्ब कर लेता है। इसी तरीके से, बिल्कुल सेम तरीके से, अगर हम एंटीमनी सल्फाइड का कोलाइडल बनाना चाहें, एंटीमनी सल्फाइड अगर इसका कोलाइडल बनाना चाहें हम, तो हम क्या करते हैं,
पोटेशियम एंटीमोनियल टार्ट्रेट CHOHCOOK और CHOHCOSBO इसके साथ एंटीमनी टार्ट्रेट है, ये एंटीमोनियल पोटेशियम एंटीमोनियल टार्ट्रेट, इसको हम ऐड करते हैं एक्वा सॉल्यूशन ऑफ H2S में। एक्वा सॉल्यूशन ऑफ H2S में ऐड करेंगे तो एंटीमनी सल्फाइड का आपको कोलाइडर बन जाएगा एंड दैट विल बी ऑफ ऑरेंज रेड कलर, दैट विल आल्सो बी नेगेटिवली चार्ज्ड, वो भी आपका नेगेटिवली चार्ज होगा ड्यू टू एडजॉर्प्शन ऑफ द सल्फाइड आयंस। बाकी एग्जाम्पल्स यू कैन रीड फ्रॉम द बुक। सेकेंड इज बाई ऑक्सीडेशन मेथड, बाई ऑक्सीडेशन मेथड एज द नेम सजेस्ट, इसके अंदर क्या होगा हमारा ऑक्सीडेशन होगा। जैसे कोलाइडल सल्फर अगर हमने बनानी हो, कोलाइडल सल्फर दैट कैन बी ऑब्टेन बाई रिडक्शन ऑफ H2S विद सल्फर डाइऑक्साइड। ये जो बना दिस इज योर कोलाइडल सल्फर, अगर आप देखें यहां पे ये -2 है, इसका ऑक्सीडेशन नंबर यहां पे 0 है। सो ऑक्सीडेशन नंबर हैज इंक्रीज, सो सल्फर सल्फाइड आयन की ऑक्सीडेशन हो गई सल्फर में, सो दिस इज ऑक्सीडेशन। इससे भी हम कोलाइडल सल्फर बना सकते हैं। हम H2S के साथ ब्रोमीन या HNO3 इनको भी यूज कर सकते हैं एज एन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट टू गेट द कोलाइडल ऑफ सल्फर। तीसरा मेथड जो है दैट इज योर रिडक्शन रिएक्शंस। इसके अंदर हम क्या करते हैं, जनरली हम जो कोलाइडल बनाते हैं मेटल्स का कोलाइडल बनाते हैं, मेटल कोलाइडल्स आर जनरली प्रिपेयर्ड बाय दिस मेथड। फॉर एग्जांपल इफ वी विश टू प्रिपेयर ए कोलाइडल ऑफ गोल्ड, देन व्हाट वी डू इज वेरी वी कैरी आउट द रिडक्शन ऑफ गोल्ड विद स्टेनस क्लोराइड, ऑरिक क्लोराइड के सॉल्यूशन में हम स्टेनिक क्लोराइड का सॉल्यूशन डालेंगे, देन यू विल बी गेटिंग कोलाइडल ऑफ गोल्ड, दिस गोल्ड विल बी प्रेसिपिटेटेड इन द फॉर्म ऑफ कोलाइडल। ये जो है आपका कोलाइडल है गोल्ड का, तो हमने रिडक्शन की। हम SnCl2 की जगह कुछ ऑर्गेनिक रिएजेंट्स भी यूज कर सकते हैं, ऑर्गेनिक जो रिड्यूसिंग एजेंट्स है वो भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि हम इसमें फॉर्मेल्डिहाइड भी यूज कर सकते हैं, वी कैन आल्सो यूज हाइड्राजीन। तो इन मेथड से भी हम रिडक्शन कैरी आउट कर सकते हैं मेटल्स की, सो दिस इज बाय रिडक्शन मेथड। एक मेथड हमने ऑलरेडी आपको बता दिया पेप्टाइजेशन के अंदर, केमिकल मेथड ही है वो, दैट इज द हाइड्रोलिसिस मेथड, दैट इज द हाइड्रोलिसिस रिएक्शन। फोर्थ वन इज हाइड्रोलिसिस। मैंने आपको अभी एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड फेरिक हाइड्रोक्साइड के कोलाइडर बनाने के लिए बताया था कि आप डाइल्यूट एक्वस सॉल्यूशन ऑफ फेरिक क्लोराइड को अगर हीट कर दें यू विल बी गेटिंग द फेरिक हाइड्रोक्साइड प्रेसिपिटेट, और वो फेरिक हाइड्रोक्साइड जो है दैट विल गेट एडजॉर्ब, उसके अंदर क्या होगा जो फेरिक आयन है दैट विल एडजॉर्ब, पेप्टाइजेशन होगी और कोलाइडल बन जाएगा। तो हाइड्रोलिसिस रिएक्शन से वी कैन आल्सो प्रिपेयर द कोलाइडल्स। सो दीज आर द मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन ऑफ कोलाइडल्स। अब हम इनमें से किसी भी मेथड से कोलाइडल बनाएं, दे ऑलवेज कंटेन इम्प्योरिटीज, आइदर इलेक्ट्रोलाइटिक इम्प्योरिटीज और सम नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक इम्प्योरिटीज, एंड दोज इम्प्योरिटीज इफ प्रेजेंट इन एक्सेस, पर्टिकुलरली इलेक्ट्रोलाइटिक इम्प्योरिटीज, दे आर वेरी हार्मफुल फॉर द स्टेबिलिटी ऑफ दैट कोलाइडल। सो आफ्टर प्रिपेयरिंग द कोलाइडल वी नीड टू प्यूरिफाई कोलाइडल्स। सो नेक्स्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर इज
प्यूरिफिकेशन ऑफ कोलाइडल्स। प्यूरिफिकेशन ऑफ कोलाइडल्स में जो मेथड्स हम यूज करते हैं उनमें पहला मेथड है डायलिसिस। डायलिसिस सेकेंड मेथड इज इलेक्ट्रोडायलिसिस। इलेक्ट्रोडायलिसिस हम इसलिए यूज करते हैं कि डायलिसिस इज वेरी स्लो, टू स्पीड अप द प्रोसेस ऑफ डायलिसिस वी यूज इलेक्ट्रोडायलिसिस। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, दीज आर द थ्री मेथड्स विच वी विल बी यूजिंग फॉर प्यूरिफिकेशन ऑफ कोलाइडल इन ऑर्डर टू रिमूव एक्सेस इंप्योरिटीज ऑफ। तो ये तीन मेथड हम यूज करेंगे टू रिमूव एक्सेस ऑफ योर इलेक्ट्रोलाइट्स प्रेजेंट इन द कोलाइडल, इंप्योरिटीज को रिमूव करने के लिए, सो दैट देयर स्टेबिलिटी कैन बी इंक्रीज्ड। आई थिंक वी विल नॉट बी एबल टू फिनिश दिस टॉपिक इन टूडेज लेक्चर, सो आई विल बी टेकिंग अप दीज मेथड्स इन माई टुमारोज लेक्चर। थैंक यू वेरी मच। ठीक है। हेलो एवरीवन, इफ यू फाउंड द कंटेंट हेल्पफुल सो काइंडली शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स। ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन। थैंक यू। हैप्पी लर्निंग।